Hello students, we will be starts chapter number 7. LKG स्टूडेंट्स, आपको मैंने अभी तक वोवेल ऑफ ए ई आई ओ पढ़ाया है। आज आपको साउंड ऑफ वोवेल ये पढ़ाया जाएगा। स्टूडेंट्स, लेट्स स्टार्ट्स जियो एंड गन। इसमें आपका साउंड यू यूज़ हुआ है। एस यू एन सन, आर यू एन रन, बी यू एन बन, जे यू जी जग, एम यू जी मग, पी यू जी बग, आर यू जी रग, टी यू बी टब, एच यू बी हब, आर यू बी रब, सी यू बी कब। नेक्स्ट भी आपका इसी तरीके से है। यू पी अप, जी यू एम गम, यू एस अस, एन यू टी नट, सी यू पिकअप, आर यू एम रम, बी यू एस बस, सी ए टिकट सी यू टिकट, पी यू बी पब, एस यू एम सम, टी एच यू एस दस, एच यू टी हट। टर्न योर पेज। स्टूडेंट्स, इसमें आपको सर्किल द ट्विंस, मैंने आपको पहले भी साउंड में बताया था कि सर्किल द ट्विंस होते हैं जो एक जैसे दो वर्डों पर आपको सर्कल करना होता है। तो फर्स्ट लाइन में आपको दिया है सन, रन, वन और सन। स्टूडेंट्स, सन 2 टाइम्स है तो इसलिए आपको इस पर सर्कल करना है। नेक्स्ट लाइन है जग, मग, बग, मग। इसमें मग 2 टाइम्स है तो आपको मग पे सर्कल करना है। थर्ड लाइन है टब, हब, कब, हब। इसमें हब जो है 2 टाइम्स है तो आप हब सर्कल करेंगे। फोर्थ लाइन है रन, सन, रन, गन। इसमें आप रन पर सर्कल करेंगे। लास्ट लाइन है पब, अप, कब, पब। इस पर पब 2 टाइम्स आया है तो आप इस पर सर्कल करेंगे। नेक्स्ट है रीड, कॉपी एंड द करेक्ट पिक्चर। स्टूडेंट्स, इसमें आपको पिक्चर दी हुई है सामने और इधर आपको रीड भी करना है, कॉपी करनी है, फिर आपको उस पर करेक्ट पिक्चर पर लगाना है। तो लेट्स स्टार्ट्स। रन, आर यू एन रन। रन क्या होता है स्टूडेंट्स? दौड़ना होता है। तो ये बेबी जो है रन कर रहा है तो इस पर हम टिक लगाएंगे। फिर है मग, मग पर इस तरीके से हम टिक लगाएंगे, मग्घा। कब, कब मिस होता है शेर का बच्चा, और तो हम इस पे इस तरीके से। बन, ये बर्गर, ये बन पे लग गया। टब, टब पे हम इस तरीके से सर्कल राइट करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, टर्न योर पेज। स्टूडेंट्स, इसको भी आपको रीड करना है। एच यू टी हट, सी यू टी कट, एन यू टी नट, और ये है आर यू टी रट, पी यू एम पी पम, जी यू एम पी जम, बी यू एम बी पम, एच यू एम पी हम, डी यू सी के डक, बी यू सी के बक, एस यू सी के सक, एल यू सी के लक। टर्न योर पेज। इसमें है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है सर्किल द वर्ड्स विच डज नॉट राइम्स इन ईच कॉलम, वन इज़ डन फॉर यू। स्टूडेंट्स, इसमें जो आपको दिए हैं, देखिए ये 3 वर्ड दिए गए हैं। इसमें से एक ओल्ड वर्ड है जिस पे आपको सर्कल करना है। इसमें ओल्ड वर्ड जो होता है वो डिफरेंट होता है उन वर्ड से। तो इसमें ओल्ड वर्ड कौन सा है? एन ओ टी नोट, एन यू टी नट, एच यू टी हट। इसमें आपका जो है एन ओ टी नोट, ये क्या है? ऑड वर्ड है तो आप इस पर सर्कल करेंगे इस तरीके से। फिर है नेक्स्ट लाइन में डक, डेस्क, सक। डेस्क जो है आपका ऑड वर्ड है तो इसको भी आपको सर्कल करना है। थर्ड लाइन में है टैप, टब, रब। इसमें टैप बना है।
इस पर सर्कल करना है। नेक्स्ट है मग, पब, कप। मग पे आपको सर्कल करना है। नीचे आ जाइए लाइन में। सन, गन, सेट। सेट आपका ओड वर्ड है तो इसको आपको सर्कल करना है। नेक्स्ट लाइन में है लैम्प, पम्प, जंप। लैम्प डिफरेंट है तो इस पर आपको सर्कल करना है। नेक्स्ट सन, गन, सम। सन डिफरेंट है, ऑड वर्ड है तो इसको आपको फिर से सर्कल करना है। लास्ट है बन, कट, बट, तो आपको बन पर सर्कल करना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, ड्रा द ए लाइन टू मैच द वर्ड्स दैट राइम्स। स्टूडेंट्स इसमें आपको 2 टाइम्स मैच करने के लिए दिए गए हैं, बट वो मैचिंग जो है वो आपको सेम वर्ड राइम्स में करनी है। जैसे कि ये क्या है, RUB, रब, कब। इस तरीके से आपको मैंने मैचिंग करके दी गई है तो आपको इस तरीके से करनी है। ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू।